अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू रेशमास फूड जायका। आज मैं चिकन फ्राइड राइस की रेसिपी शेयर कर रही हूँ कुछ डिफरेंट स्टाइल में। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए बोनलेस चिकन, जिसे हमने छोटे पीसेस में कट करके रखा है, क्रश ग्रीन चिली, जिंजर गार्लिक पेस्ट, कॉर्नफ्लावर, ग्रीन चिली सॉस, रेड चिली सॉस, सोया सॉस, नमक टेस्ट के हिसाब से, वाइट पेपर, ब्लैक पेपर, स्प्रिंग ऑनियंस, कैप्सिकम, गाजर और बॉईल किया हुआ राइस। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने से पहले हम चिकन को बराबर के 3 पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हम इसे 3 अलग तरह से मैरिनेट करेंगे। सबसे पहले हम जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे, सोया सॉस, नमक, ब्लैक पेपर और कॉर्नफ्लावर। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे साइड में रख देंगे। सेकंड मैरिनेशन के लिए इसमें हम सोया सॉस डालेंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट, रेड चिली सॉस, नमक, कॉर्नफ्लावर और तंदूरी कलर। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके साइड में रख देंगे। अब थर्ड मैरिनेशन के लिए इसमें हम सोया सॉस, जिंजर गार्लिक पेस्ट, ब्लैक पेपर, ग्रीन चिली सॉस, थोड़ा सा नमक, कॉर्नफ्लावर और ग्रीन कलर। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके हम साइड में रख देंगे। इस तरह से चिकन 3 अलग अलग कलर में हमने मैरिनेट किया है, जिससे जो राइस है वो काफ़ी कलरफुल और थोड़ा डिफरेंट दिखेगा। अब इस मैरिनेट किए हुए चिकन को हम 1 बाय 1 फ्राई कर लेंगे, जब तक कि चिकन पक ना जाए। तीनों मैरिनेट किया हुआ चिकन हमने फ्राई करके रख लिया है। तीनों मैरिनेट किए हुए चिकन को हमने फ्राई करके रख लिया है। अब सेम पैन में हम अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे और इसे सौटे कर लेंगे। इसमें हम क्रश की हुई ग्रीन चिलीज़ ऐड करेंगे। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद नहीं करते तो ग्रीन चिलीज़ स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें वेजीज डालेंगे, ऑनियंस, कैप्सिकम और गाजर। इसे हम स्टिर फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें तीनों मैरिनेट किए हुए चिकन ऐड करेंगे।
चिकन ऐड करने के बाद इसमें हम वाइट पेपर डालेंगे, ब्लैक पेपर और सोया सॉस। इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें हम रेड चिली सॉस डालेंगे और बॉईल किया हुआ राइस ऐड करेंगे। राइस को हम बहुत ही हल्के हाथ से इसमें मिक्स कर लेंगे और साथ ही इसमें हम स्प्रिंग ऑनियन के जो पत्ते हमने अलग से कट करके रखे थे वो इसमें हम ऊपर से ऐड कर लेंगे। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारा फ्राइड राइस रेडी हो चुका है। इसे अब हम शेज़वान चटनी और ग्रीन चिली सॉस के साथ सर्व कर लेंगे। इस तरह से आप चिकन फ्राइड राइस ज़रूर ट्राई कीजिए। इसका टेस्ट बाहर मिलने वाले फ्राइड राइस से थोड़ा डिफरेंट होता है और अच्छा भी होता है। आजकल चाइनीज़ सभी को पसंद है। अगर आप थोड़ा और डिफरेंट स्टाइल में अपने घर पे बनाकर देंगे तो आई एम श्योर ये सभी को पसंद आएगा। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।